देख रहे हो गाइस, मुझे दबोचने के लिए कहाँ खड़ा है भैया। ओ भैया, अरे पीछे तो देखो। ये बिरजू चीटिंग है, मुझे सीढ़ियों से आना था, पीछे से थोड़ी। पूरे 6 महीने ट्रेनिंग करने के बाद आया था दबोचने, पूरा प्लान चौपट कर दिया। अगली बार 1.5 साल कर कर आऊंगा। इस बिल्डिंग में एक और बंदा है, कैसे पता लगाया जाए? अरे मालिक, मैं हूं ना, मुझे फेंको, तुम्हारे शरीर से आत्मा बाहर। अरे अरे नहीं नहीं, वापस अंदर ही आ जाएगी, जाना पता लगा कर आ जाना फिर से। अच्छा ऐसा ऐसा, ये फेंक दिया। अरे अरे सच में आत्मा बाहर आ गई। आता हूँ पता लगा कर। ये आ गया, ये रहा छत पे। पता लगा लिया ना, अब जल्दी से भाग जा, नहीं तेरी आत्मा पकड़कर डब्बे में बंद कर दूंगा, दोबारा पहुंच नहीं पाएगा अपने शरीर में। अरे नहीं नहीं नहीं, मैं जा रहा हूँ। अरे तेरी बॉडी कहाँ है? अरे मेरी आत्मा, जल्दी अंदर आ जा। अरे आ गया आ गया आ गया, रुक जा। हाँ भाई, जान में जान।